हेलो दोस्तों, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने कंबाइंड ग्रेजुएशन लेवल यानी एसएससी सीजीएल 2024 का टाइपिंग टेस्ट को रद्द कर दिया है। यह टेस्ट पहले 18 जनवरी 2025 को 2 शिफ्ट में लिया गया था। 18 जनवरी को हुए टेस्ट में कई टेक्निकल गड़बड़ियां सामने आई थी, इसलिए सेकंड शिफ्ट के दौरान लिया गया यह टेस्ट को रद्द कर दिया गया है। अब यह टेस्ट 31 जनवरी 2025 को दोपहर 1 बजे लिया जाएगा। इसके लिए नए एडमिट कार्ड जारी होंगे और जो स्टूडेंटों ने 18 तारीख का टेस्ट दिया था वो वेबसाइट पर जाकर ssc.gov.in पर जाकर 27 जनवरी 2025 से नया प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हैं और 31 जनवरी 2025 को होने वाले टेस्ट को दे सकते हैं। इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट प्राप्त करते रहने के लिए आप मेरे चैनल जॉब यूनिवर्स के साथ हमेशा जुड़े रहिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।